हेलो नमस्कार दोस्तों। राम राम दोस्तों। ये देखिए आज मैं आपको मेले की प्रदर्शनी में ले आया हूँ। ये स्वराज है, छोटे वाला। और ये बड़ा स्वराज है, 855। ये देखिए, ये टॉप मॉडल हैं, लेटेस्ट मॉडल स्वराज के। 744 744 है, 855। और ये बच्चा, इस बच्चे पे भी आजकल बहुत जोर चल रहा है। ये किसानों का मेला है मोदीपुरम में लगा हुआ, वहाँ पे इसकी प्रदर्शनी चल रही है। छोटे बच्चे के साथ में देखो, स्वराज के टीलर जुड़ा हुआ है।